अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हो? ठीक हो इंशाअल्लाह। मेरी यूट्यूब फैमिली अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के करम से सही होगी इंशाअल्लाह। क्योंकि मेरी यूट्यूब फैमिली के साथ बहुत प्यार हो गया, मेरी प्यारी फैमिली, मेरी सपोर्ट करने वाली फैमिली के साथ। क्योंकि मैं अपनी वीडियो शेयर करता हूँ, जो भी काम करता हूँ मैं शेयर करता हूँ इंशाअल्लाह। ये देखो मेरी प्यारी और ख़ूबसूरत फैमिली के लिए मैंने आज न्यू वीडियो डाल रहा हूँ। तो आप लोगों का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आप लोग अच्छे से सपोर्ट कर रहे हैं, अच्छी सपोर्ट मिल रही है मेरे को। तो माशाल्लाह आपकी सपोर्ट की वजह से मेरा दिल खुश हो गया। आज मेरा 500 सब्सक्राइबर हो गया इंशाअल्लाह। वाइट टाइम भी 4000 घंटा करना है भाईजान। आप लोगों की वजह से वाइट टाइम भी पूरा होएगा। वीडियो भी पूरा वॉच कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो एक अच्छा सा कमेंट कर देना, एक अच्छा लाइक कर देना भाईजान को ना भूलें, एक सब्सक्राइब करना ना भूलें भाईजान है। तो वीडियो पूरा वॉच कीजिए। माशाल्लाह मेरे को तो बहुत प्यारा व्यू लग रहा है। तो आप लोग बताइए, आप लोग प्यार तो देते हो लेकिन थोड़ा मिलता है। किसी वीडियो में 10 व्यू आते हैं, किसी में 5 आते हैं। तो आप लोग लाजम मेरे को, आप लोग में पब्लिक की सपोर्ट चाहिए। तो ऑल माय फ्रेंड जितने भी सपोर्ट करते हैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मैं। माशाल्लाह ये देखिए कितना प्यारा हो, कितना अच्छा व्यू मिल रहा है। पीछे का व्यू देखिए, ये देखो पीछे का व्यू देखो। तो माशाअल्लाह तो शुक्रिया, आप बने रहिए वीडियो में इंशाअल्लाह। मेरा 1-2 मिनट का वीडियो होता है, इतना लंबा मैं वीडियो भी नहीं बनाता हूँ। तो आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए। अच्छा से एक सब्सक्राइब कर देना, एक कमेंट कर देना, एक चक्कर के भाई को लाइक कर देना। ख़वातीन हज़रात मेरे इंडिया से तो माशाल्लाह मेरे को बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, रिस्पॉन्स मिल रहा है अच्छा। तो ये देखिए मेरे को उम्मीद है कि आप लोग प्यार देते रहोगे इसी तरीके से। तो मैं भी आप लोगों को अच्छे तरीके से बताता रहूँगा, अच्छी चीज़ बताता रहूँगा। जहाँ जाऊँगा वहाँ से वही चीज़ बताऊँगा इंशाअल्लाह। तो देखते रहिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। ओके इंशाअल्लाह कल वाले ब्लॉग में मिलते हैं।